हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है हमें छींक क्यों आती है और छींकते समय हमारे बॉडी में क्या क्या परिवर्तन होता है? आइए इस फैक्ट्स को जानते हैं। फ्रेंड्स, जब हमारे नाक में कुछ घुस जाता है, जैसे कि धूल मिट्टी कुछ भी घुस जाने से हमें छींक आती है और इस समय हमारे छींक का माइलेज होता है लगभग 150 से 160 किलोमीटर पर आवर, जो कि एक टॉर्नेडो के बराबर है। छींकते समय हमारे हार्ट बीट और ब्लड फ्लो दोनों ही कम हो जाता है। फ्रेंड्स, हम बहुत समय छींक को रोकने की कोशिश करते हैं, पर इससे हमारे नाक और ईयर ड्रम फट सकता है। छींक कोई बीमारी नहीं है, पर छींक को रोकने से हमें बहुत तकलीफ होता है। इस फैक्ट्स को जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।